ଭାରତ ପାଇଁ ଆଜି ଏକ ବଡ଼ ଦିନ। ରାଫେଲ 7000 କିଲୋମିଟର ଦୂର ଅତିକ୍ରମ କରି ବର୍ତ୍ତମାନ ଭାରତବର୍ଷରେ ପହଞ୍ଚି ସାରିଛି। ଏନେଇ ଅଧିକ ଆଲୋଚନା କରିବା ସହିତ ଅଛନ୍ତି ଡିଫେନ୍ସ ଏକ୍ସପର୍ଟ ଦେବ ମହାନ୍ତି। ସିଧାସଳଖ କଂଗ୍ରାଚୁଲେସନ୍ ସାର୍ କହିବି ଭାରତୀୟ ଇଣ୍ଡିଆନ୍ ଏୟାରଫୋର୍ସକୁ, ଆପଣଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ସ୍ୱାଗତ କରିବି। କେତେ ବଡ଼ ଦିନ ବୋଲି ଆପଣ କହିବେ, ଇଏ ଯେଉଁ ରାଫେଲଟି ଆସୁଛି ଆମର ସାମରିକ କ୍ଷେତ୍ରରେ କେତେ ଶକ୍ତି ବୃଦ୍ଧି ହେବ, ଆପଣଙ୍କର ପ୍ରାରମ୍ଭିକ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା କ'ଣ? ପ୍ରଥମେ ତ ମୁଁ କହିବି ବହୁତ ଗର୍ବର ବିଷୟ, ଗୋଟେ ଗ୍ଲୋବାଲି କମ୍ପିଟିଟିଭ ଫ୍ରଣ୍ଟଲାଇନ୍ ଏୟାରକ୍ରାଫ୍ଟ ଆସିଲା। ୟା ପୂର୍ବରୁ ବି ଆମର ଯେଉଁ ଇନଭେଣ୍ଟ୍ରି ଅଛି ଏୟାର ଆସେଟ୍ସ, ଫାଇଟର ଆସେଟ୍ସ, ତା ଭିତରେ ଗୁଡ଼ାଏ ବି ଭଲ ବିମାନ ଅଛନ୍ତି। ଏମିତି ନୁହଁ ଯେ ଆମର ଏୟାରଫୋର୍ସ ଇଜ୍ ଭେରି କ'ଣ କୁହାଯିବ ଟେକ୍ନୋ ବ୍ୟାକୱାର୍ଡ ଆମେ କହିପାରିବାନି, କିନ୍ତୁ ରାଫେଲ ହେଉଛି ଗୋଟେ ମିଡ଼ିୟମ୍ ମଲ୍ଟି ରୋଲ୍ କମ୍ବାଟ ଏୟାରକ୍ରାଫ୍ଟ। ତ ଏମାନେ କ'ଣ ହେଉଛି ନା, ଯେତେବେଳେ ଆମେ ଗୋଟେ ରାଫେଲ ଟାଇପ୍ର ଗୋଟେ ବିମାନକୁ ଆମେ ଚୁଜ୍ କରୁଛୁ, ତାହେଲେ ସେଇଟା ଆମକୁ ଆମର ଫୋର୍ସ ମଲ୍ଟିପ୍ଲାଏ କରୁଛି। ଇଟ୍ସ ଏ ଫୋର୍ସ ମଲ୍ଟିପ୍ଲାୟର୍ ୱିଥ୍ ମଲ୍ଟିପୁଲ ମଲ୍ଟି ରୋଲ୍ କମ୍ବାଟ କ୍ୟାପାବିଲିଟି। ତେଣୁ ଓଭିଅସ୍ଲି ଯେତେବେଳେ ଆମର ଯେଉଁ ବର୍ତ୍ତମାନ ସୁଦ୍ଧା ଯେଉଁ ଫ୍ରଣ୍ଟଲାଇନ୍ ବେସ୍ ଅଛି ଯେଉଁ ଫାଇଟର ଜେଟ୍ସ, ତା ଭିତରେ ଆମର ଅଛନ୍ତି ସୁଖୋଇ MK-30 MKI, ତା ଭିତରେ ଅନ୍ୟାନ୍ୟ ଇଏ ବି ଅଛନ୍ତି ମିଗ୍-29। ତ ଆମର ଯେଉଁ ଟେକ୍ନୋଲୋଜିକାଲ ଅବସୋଲେନ୍ସେନ୍ସ ତାକୁ ଯେଉଁଟା ଭାବୁଥିଲୁ ଯେ ସେଇଟା ହେବ ବୋଲି, ସେଇଟା ବହୁତ ପରିମାଣରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ସେଇଟା କମ୍ପେନ୍ସେଟ୍ ହେବ ରାଫାଲ ଆସିବା। ରାଫାଲ ଏବେ 5ଟା ବିମାନ ଆଜି ଆସିଲା, ଆହୁରି 31ଟା ଆସିବ, କାହିଁକିନା ଆମର ଯେଉଁ ଚୁକ୍ତି ସ୍ୱାକ୍ଷର ଯେଉଁ କରାହେଇଛି, ଯେଉଁ ଚୁକ୍ତିଟା ଯେଉଁ ଏଗ୍ରିମେଣ୍ଟ ସାଇନ୍ କରାହେଇଛି ଫର 36 ଏୟାରକ୍ରାଫ୍ଟ। ମୋତେ ଲାଗୁଛି ଯେ ଆମେ 36 ଇଜ୍ ନଟ୍ ସଫିସିଏଣ୍ଟ, କେବଳ 2ଟା ସ୍କ୍ୱାଡ୍ରନ୍ ହେଉଛି। ଆପଣ ଯଦି ଆମର ଇଣ୍ଡିଆନ୍ ଏୟାରଫୋର୍ସର ଯେଉଁ ସାଙ୍କ୍ସନ୍ କାପାସିଟି ଯଦି ଦେଖିବେ, ଇଟ୍ସ ବିଟୁଇନ୍ 42 and 46 ସ୍କ୍ୱାଡ୍ରନ୍ସ। ତା ଭିତରୁ ଆମର ଟେକ୍ନୋଲୋଜିକାଲ ଅବସୋଲେସେନ୍ସ ଯୋଗୁଁ, ଯେହେତୁ MiG-21କୁ ଆମେ ଧୀରେ ଧୀରେ ବାହାର କରୁଛୁ ଇଏରୁ, ତ ଆମର ଯେଉଁ ଏୟାର ଆସେଟ୍ସ, ୟେସ୍ ଆମର ଯେଉଁ ଏୟାର ଆସେଟ୍ସ ଅଛି, ଏୟାର ଆସେଟ୍ସ ଇଜ୍ ହରିବ୍ଲି ଡେଫିସିଏଣ୍ଟ ଆଇ କ୍ୟାନ୍ ସେ। ତେଣୁ ସେଟା ଇଏ ହେବା ଦରକାର। ଅନଫର୍ଚୁନେଟଲି କ'ଣ ହେଇଛି ନା, ଏଇ ପର୍ଟିକୁଲାର ଏୟାରକ୍ରାଫ୍ଟଟା ଗୋଟେ କମ୍ପିଟିସନ୍ ହେଇଥିଲା, ଗୋଟେ ଗ୍ଲୋବାଲ ଟେଣ୍ଡର ବାହାରିଥିଲା 2004ରେ, ତା'ର RFP ଇସ୍ୟୁ ହେଇଥିଲା, ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ ଫର ପ୍ରପୋଜାଲ, ୱିଚ୍ ଇଜ୍ ଦ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଷ୍ଟେପ୍ ଟୁୱାର୍ଡ ଆନ୍ ଆକ୍ୱିଜିସନ୍ ଅଫ୍ ଏ ବିଗ୍ ସିଷ୍ଟମ୍ ତିଆରି ହେଇଥିଲା। ସେତେବେଳେ ଯେତେବେଳେ ଏଇଟା ଆରମ୍ଭ ହେଇଥିଲା, ସେଇଟା ଆମକୁ ବହୁତ ବର୍ଷ ଲାଗିଲା, ମାନେ ଫାଇନାଲି ଯେତେବେଳେ ସେଇଟା ସିଲେକ୍ସନ୍ ହେଲା ସେଥିରେ ବି ରାଫାଲ ସିଲେକ୍ଟ ହେଇ 2012ରେ, କିନ୍ତୁ ସମ୍ହାଓ ବିକଜ୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ୱାଜ୍ ଏ କଣ୍ଟ୍ରୋଭର୍ସିଆଲ, ଦେର୍ ୱାର୍ ସର୍ଟନ୍ କଣ୍ଟ୍ରୋଭର୍ସିଜ୍ ଆଟାଚ୍ ଟୁ ଦ୍ୟାଟ୍ ପର୍ଟିକୁଲାର ଡିଲ୍, ତ ସେଟାକୁ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦିଙ୍କ ସରକାର ଆସିଲେ ସେଟାକୁ ଇଭାଲୁଏଟ୍ କରିକି ସ୍କ୍ରାପ୍ କଲେ, ସ୍କ୍ରାପ୍ କରିକି ସିଏ ଗୋଟେ ଫ୍ରେଶ୍ ଆକ୍ୱିଜିସନ୍ ଏଇଟା ଆମର ଆରମ୍ଭ ହେଲା। ଏଇ ଯେଉଁ ଫ୍ରେଶ୍ ଆକ୍ୱିଜିସନ୍ ଆରମ୍ଭ ହେଲା, ମୁଁ ଏହି ପରିପ୍ରେକ୍ଷୀରେ କହିବି ଯେ 2ଟା ସ୍କ୍ୱାନ ରାଫାଲ ଇଜ୍ ଷ୍ଟିଲ୍ ଇନ୍ସଫିସିଏଣ୍ଟ, କାହିଁକିନା ଆମେ ଯଦି ଆମର ସିକ୍ୟୁରିଟି ରିକ୍ୱାର୍ମେଣ୍ଟ ଦେଖିବା, ଆମର ଆକ୍ଚୁଆଲି ଆମେ ୱି ହାଭ୍ ବିନ୍ ଫାଇଟିଂ 2 ଫ୍ରଣ୍ଟ ୱାର୍ ଫର୍ କ୍ୱାଇଟ୍ ସମ୍ ଟାଇମ୍। ଗୋଟେ ଫ୍ରଣ୍ଟରେ କ'ଣ ହେଉଛି ନା, ଗୋଟେ ତ ମେନ୍ ଆଡଭର୍ସରୀ ଅଛନ୍ତି ଚାଇନା, ଆଉ ଗୋଟେ ଫ୍ରଣ୍ଟରେ ଇରେଗୁଲାର ୱାର୍ଫେୟାର ବି ଆମେ ଫାଇଟ୍ କରିଚାଲିଛୁ। ଇରେଗୁଲାର ୱାର୍ଫେୟାର ଅଲ୍ସୋ ରିକ୍ୱାର୍ସ ଏୟାର ସପୋର୍ଟ। ଯଦି ସାର୍ ଆମେ କହିବା ରାଜନୈତିକ ଇଚ୍ଛା ଶକ୍ତିର ଗୋଟେ ଅଭାବ ନଥାନ୍ତା, ହୁଏତ ଇଏ ଆହୁରି 5 ବର୍ଷ ପୂର୍ବରୁ ବା 7 ବର୍ଷ ପୂର୍ବରୁ ବା 10 ବର୍ଷ ପୂର୍ବରୁ ଆସିପାରିଥାନ୍ତା, ଡେଫିନେଟଲି ଆସିପାରିଥାନ୍ତା। ଦେଖନ୍ତୁ ମିଲିଟ୍ରୀ ଆକ୍ୱିଜିସନ୍ ଯେଉଁଟା କୁହାଯାଏ, ମିଲିଟ୍ରୀ ଆକ୍ୱିଜିସନ୍ ଇଜ୍ ଲେସ୍ ଆବାଉଟ୍ ଟେକ୍ନୋଲୋଜି, ଇଜ୍ ଲେସ୍ ଆବାଉଟ୍ ମନି, ଇଟ୍ସ ମୋର୍ ଆବାଉଟ୍ ହାଉ ଇଟ୍ ଇଜ୍ ପଲିଟିକାଲି ମ୍ୟାନେଜ୍। ଯେତେ ବଡ଼ ବଡ଼ ଇଏ ଗୁଡ଼ା ହୁଅନ୍ତି, ଯେତେ ବଡ଼ ବଡ଼ କଣ୍ଟ୍ରାକ୍ଟ ଗୁଡ଼ା ସାଇନ୍ ହୁଏ, ଦେର୍ ଇଜ୍ ଏ ଲଟିକ୍ସ ଗୋଜ୍ ବିହାଇଣ୍ଡ ଇଟ୍। ମୁଁ ଖାଲି ଗୋଟେ ଦୃଷ୍ଟାନ୍ତ ଦେବି ଆପଣଙ୍କୁ, 2010ରେ 6 ମାସ ଭିତରେ ଯେଉଁ 6 ଜଣ, ଯେଉଁ 4ଟା କଣ୍ଟ୍ରି ଯେଉଁମାନେ ପାର୍ଟିସିପେଟ୍ କରିଥିଲେ, ଏହାର ସମସ୍ତଙ୍କ ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ ମାନେ ଭିଜିଟ୍ କରିଥିଲେ 6 ମାସ ଭିତରେ। ଦି ଓଷ୍ଟେନ୍ସିବୁଲ ରିଜନ୍ ୱାଜ୍ ଟୁ ପୁସ୍ ଫର୍ ଦେୟାର କଣ୍ଟ୍ରିଜ୍ ଏୟାରକ୍ରାଫ୍ଟ। ତ ୟୁଏନ୍ରୁ ବି ଆସିଥିଲେ, ଜର୍ମାନ ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ ଆସିଥିଲେ, ଜର୍ମାନ ଚାନ୍ସେଲର ଆସିଥିଲେ, ରଷିଆନ୍ ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ ଆସିଥିଲେ, US ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ ଆସିଥିଲେ, ଫ୍ରାନ୍ସ ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ ଆସିଥିଲେ। ଦିସ୍ ଇଜ୍ ଭେରି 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 ୟୁନିକ୍। କିନ୍ତୁ ଆମେ ଯଦି ସେଇଟାକୁ ଯଦି ସେତେ ବଡ଼ ଇଏ ନ କରିକି ବଟ୍ ଫେସ୍ଡ ମ୍ୟାନ୍ ଆକ୍ୱିଜିସନ୍ କରିବା, ତାହେଲେ ଆମର ଯେଉଁ ଟାଇମ୍ ଡିଲେଜ୍ ଯେଉଁ ହେଉଛି,
से टाइम डिलेज बहुत परिमाणर मेकअप हम तथापि सर जो टार्गेट था जे 2021 रे फास्ट फेज आसो बर्तमान जुलाई मसरे आसला इमिडिएट गोटे भारत सरकार रिक्वेस्ट कले सम्मान देखिए बर्तमान से फास्ट फेज पठेले कथा सर भारत डिप्लोमेटिक कथा रोची गोटे कह जाए देखु गोटे मेजर एयरक्राफ्ट कि गोटे मेजर मिलिटरी आसेट जो एक्वायर कराए जो कंट्राक्ट सैन हुए तार फास्ट बैच जोटा कि अबाउट लेस दैन 10% सेटा को सेमाने 18 मास भितर दबापाई प्रतिश्रुति दिखती सब मैन्युफैक्चरर्स सेटा गोटे इट्स नॉट इट्स ए जनरल स्टैंडर्ड तो 18 मास लगे फर्स्ट बैचटा डेलीवर करने फर्स्ट बैच रे जदि सेमिति देखा जिवो ताले दुईटा रु तीनटा मैक्सिमम डेलीवर करी हबो फर्स्ट बैच रे पांचटा देइछंती तो तेणु फ्रांस भी सेतिके इम्पोर्टेंस दे इंडिया जतले रिक्वेस्ट करिछंती फ्रांस भी सेतिके ये देइछि सो एटा गोटे डिप्लोमेटिक विक्ट्री किंतु मु कहिबी जे जो राफाल फाइनली जो आसिला एंड बिफोर टाइम आसिला इट्स ओनली बिकॉज ऑफ ए शियर डिटरमिन्ड पॉलिटिकल विल पॉलिटिकल विल जदि नथिबो थिंग्स कैन गो हेवेयर इन मिलिट्री एक्विजिशंस सर जेहेतु 36 टी जों आसी 6 टी ट्रेनर रहिची 30 टी फाइटर जेट जोडा को जगार सर आर अवस्थित रहियो बोली आगामी दिन आपण भावछोंदी को बेस रे आकु रखा जिवो खास करी जो चाइना टेंशन जारी रही श्रीनगर बेस हो जो लद्दाखर सीमावर्ती बेस गुड़िक जो निकट यू बेस भावुंता सब देखो सेगुड़ा तो एगुड़ा एगुड़ा आम डेफिनेटिवली कहीपरबानि इट्स ए इट्स अ जॉब ऑफ आवर मिलिट्री प्लानर्स जो ऑपरेशनल प्लानर जो मैंने अच्छा जेनेल्स मैंने से मैंने दे विल डिसाइड कि यहाँ कौटि रही गोटे जिनस कह आम जो कहूँटा ट्रेनर आतीकटा फाइटर ये गोटे फाइटर एयरक्राफ्ट को इफेक्टिव हाँपाई ट्रेनिंग बहुत जरूरी आमर एमती देखो आम पाखे फ्रेंच सिस्टम अच्छी यूरोपियन सिस्टम अच्छी ब्रिटिश सिस्टम अच्छी रशिया अच्छी तो इमान को ट्रेनिंग दबाटा इज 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 वेरी वेरी क्रुशियल आमर गोटे जो मिलिट्री जो एयरफोर्स जो आसेटा से आसेट इज वेरी डाइवर्सीफाइड आसेट ता दिए जो आप राफाल देखुं राफाल इज ए वेरी वेरी फ्रंटलाइन एयरक्राफ्ट फ्रंटलाइन फाइटर विथ स्टेल्थ कैपेबिलिटीज तो ताकू आमे कहूँ फोर प्लस जेनेरेसन तो फोर प्लस जेनेरेसन रे स्टेल्थ रो इम्पोर्टेन्सटा बेसी जोटा कि बेसिकली एटा राफाल को साहय कर रेडार इवेसन राफाल को साहय कर रेडार सिग्नेचर रेडार परिसर रे आसिला माने आपनकर इफेक्टिवनेस कम हो जाए जो एयरक्राफ्ट जो फाइटर टाइप रो फैसिलिटीज नाही स्टेल्थ कंपोजिट रु बने जो स्टेल्थ जो से जो मटेरियलटा से मटेरियलटा जदि न थाए तले एटा एक्चुअली लाइट भी कर दिए एयरक्राफ्ट को सो तार जो लाइट है ला, यू कैन कैन आप हेवी जिनस भी नहीं पारे तो तेणु मुझे मैंने गोटे बहुत बढ़िया एडिशन है इट्स ए इट्स ए इट्स ए मुंतु मोर टे कम्प्लेन रोचे यहाँ टी लेट हो बहुत लेट हो गला कितु आम कथार अच्छे बेटर लेट दैन नेवर सर आउ गोटे कथा जानापी चाहिए आपण विगत दिन धरी अनेक दिन धरी रिसर्च ए उपरे वर्तमान जो चाइनारो इंडियन चाइनारो जो एयरफोर्स अच्छी ता तुलन रे भारत रे एयरफोर्स रे जो ये राफेल आसी केते सार मार दे परबो तांकर जो फाइटर जेट गुड़ी अच्छी जदि आम पाकिस्तान कथा कहबा तांकर मध्ये F-16 अच्छी अमेरिका से माने आनी छंती MiG-21 आमर ताकु खसी पकई थला मध्ये जते बेले गुडे टेंशन जारी हेतिला तेनु ये केते इटा बलशाली बोली आम कहि परबा डिपेंड करछु एटा गोटे सब्जेक्टिव क्वेश्चन एक्चुअली माने तांक पाखरे 1000टा अछि आम पाखरे 300टा अछि डजंट मीन कि आम पाई इम्बालांस से आम जब से 300टा को ठीक से यूज कर पारू बैटल फिल्ड सिनारी दैट्स गुड एज ए वंडर कमांड आम जो न्यूमेरिकल कंपैरिजन मो हिसाब से मुझे जहाँ रियलाइज कली न्यूमेरिकल कंपैरिजन कौन आपण पाखे अच्छी 2000टा न्यूक्लियर वेपन आपत 2000 थर ध्वंस करेंगे मो पाखे अच्छी 500टा मुझे 500 थर ध्वंस कर लॉजिक तार इफेक्टिवनेस देखो इंडियार जो आर्म्ड फोर्सेस बैटल सोल्जर्स आम केतटा लड़ीचु मैंने 5-7टा आम मैंने आम 1947 रु आरंभ कर 62, 65, 71, 99 ता मझे पी 67 पुणी 87 तापर आम इरेगुलर वारफेयर लड़ी चलचु वेयर फोर्सेस हाव बीन एम्प्लॉय बेसिकली आमर लैंड फोर्सेस को ये करा पारामिलिट्री फोर्सेस ये करा आम वी आर बैटल हार्डेड आर्म्ड फोर्सेस तो आमको जदि ठिया करा जाए गोटे गोटे मेजर एडवर्सरी जहाँ पाखे कि न्यूमेरिकल सुपीरियर वेपन सिस्टम अच्छी किंबा ये अच्छी आई थिंक दैट डजंट मैटर मैटर हूँ आप केफर्म करुँच आम जर इज बैटल तो आम पुणा सी
दे विल प्रोड्यूस वंडरफुल रिजल्ट्स बहुत गुरुत्वपूर्ण भूमिका रहेगा आ जदी हमें राफाल भलिया हमको फ्रंट लाइन नेक्स्ट जनरेशन एयरक्राफ्ट सिस्टम जदी हमको मिलुची ताले आवर सोल्जर्स कैन डू आवर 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 फाइटर पायलट्स कैन डू वंडर्स सर आम बतरीखे कहीपरिया कि टेनसन लगातार दुई मस धरी चली जोटू 20 जन जवान शहीद है पाकिस्तान सहित बर्तमान तब आम कंपेयर भी करूनु कहीं बहुत शक्तिशा आम अच्छे कितु लगातार जो चाइना सहित गोटे टेनसन जारी रही से परिस्थिति में भारत सरकार रिक्वेस्ट करवा फ्रांस या भितर गोटे आभिमुख्य स्पष्ट होगा जैसे भारत अनेक राष्ट्र तो भारत सहित अच्छा सीधा साल ओपनली कही सारे तेणु भारत चाइना को मार देवाई के सफल हो देखु मैंने गोटे मल्टी डायमेंशनल कम्प्लिकेटेड इश्यू माने चाइना और पाकिस्तान को भाग्य खराब जे इंडिया रे गोटे फॉर द फर्स्ट टाइम गोटे डिसाइसिव लीडर आसी एंड डिसाइसिव लीडरशिप जो टाइप रो स्टेप नौचे इट्स प्रेज वर्दी आपण देखंतु जो हिसाब रे गोटे कोविड टाइम रे व्हेन द ऑल एस्पेक्ट्स ऑफ आवर लाइफ्स आर सो मच ऑफ स्ट्रेस ता भितरे ए गोटे बॉर्डर स्कर्मिश होउची किंतु से बॉर्डर स्कर्मिश को जो भलिया इंडियन आर्म्ड फोर्सेस जवाब दैचंती दैट इज प्रेज वर्दी ना से मैंने कौन करना जो एडवर्सरी जो मिलिट प्लानर्स दे मस्ट बी टेकिंग इन टू अकाउंट कि हाउ कुड इंडिया प्रोड्यूस्ड सच ए रिजल्ट व्हिच वाज एक्चुअली नॉट एक्सपेक्टेड ऑफ देम सेम थिंग गोज टू पाकिस्तान तो पाकिस्तानी लीडरशिप पाखे ऑप्शंस को आमर LAC जोटा लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल बिटवीन इंडिया एंड चाइना हैव नॉट येट बीन डिफाइंड तो आमर प्रॉब्लमटा से किंतु LOC लाइन ऑफ कंट्रोल हैज बीन वेल डिफाइंड तो आप जितेबले भी एटी किसी गोटे ये करेंगे आपड़ सांगे सांगे धरा पड़जे इफ यू डू एनी काइंड ऑफ थिंग क्रॉस द लाइन्स डिफाइंड लाइन्स सांगे सांगे धरा पड़जे एयर स्पेस सांगे सांगे देखिए आम रेडार सब देखे तो जो बॉर्डर इनकर्सन हाँ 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 आम जब देखा देखो या भितर मैंने ये जो डिफिकल्ट टाइम भितर इंडिया इज एक्चुअली गोइंग थ्रू अ वेरी डिफिकल्ट टाइम आउ थैंक्स टू इंडिया नेशनल पावर इंडिया गोटे एमती पावर ता सहित जब गोटे डिसाइसिव लीडरशिप आसुची योर फोर्स एक्चुअली मल्टीप्लाइज ठीक अच्छे तो यही समय जिते भी प्रोब्लेमेटिक सिचुएसन बीट इन द बॉर्डर्स बीट विदिन द कंट्री जो गुड़ा भी होगुड़ा को जो हिसाब से टैकल कराऊ आई थिंक इट इज प्रेज वर्दी सर आउ गोटे कथापर अनेक क्षेत्र में बर्तमान निगला स्टेप चाइना को गोटे मारदे सामरिक कहतु कूटनीतिक कथ कहूँ राजनीतिक कथ कहूँ बैन कर तार जो आप गुड़िक अच्छे मोबाइल आप गुड़िक अनेक गुड़े प्रोजेक्ट रू ताकू बाद दिगला आउ सर कौन स्टेप नहीं पारे आउ गोटे बड़ धक्का हो पारे आप देखो जो स्टेपटा बर्तमान निहित तार रिजल्ट एपर्यंत आसीनी 60-70 आप आम ये करदे तार पुणी कंपनसेसन भी दरकार आमर से अनुसार कौन होना ये स्टेपटा ना बैन पर आमर सरकार निजे प्रधानमंत्री निजे आह्वान करते जो आत्मनिर्भरशील आमको ये जिनस गुड़ा करा पड़ो तो आई डू सी ए सीरीज ऑफ इनोवेटिव प्रोडक्ट्स इन IT सेक्टर कमिंग अप इन वेरी लेस टाइम से आसब कहीं गोटे नेशनल कॉल गोटे जाए यंगस्टर ठू आरंभ करके एल्डरली साइंटिस्ट पर्यंत समस्ते लगे पड़े विभिन्न रूप से दैट इज द सीन ऑफ ए रिवोल्यूशन तेणु ये जो इकोनॉमिक स्टेपटा जो नियाहुची जो बैन जो चाइनीज बैन कला जो आप गुड़ा को बैन करा हुची एग्जैक्टली केते पैसा क्षति हे कौन लाभ हम से गुड़ा जानवे आई एम वेरी हैप्पी कि गोटे रिवल्यूशन इज इन ऑफिंग इट हैज ऑलरेडी स्टार्टेड जेहेतु आपण अनेक दिन धरी रिसर्च करचोंदी जेन शेष चेन रहइबो आपणकर व्यक्तिगत कौन मत रहइबो राफेल को नै आपण आजिका डेट रे केते खुशी बा केते जो आपणकर रिसर्च कौन कहउची जे भारतर जो सामरिक शक्ति क्षेत्र रे ये केते शक्ति वृद्धि करइबो मु कहली मु जेत फर्स्ट स्टेटमेंट देले इट इज अ फोर्स मल्टीप्लायर तो डेफिनेटली एटा गोटे बहुत आमको गोटे बहुत थ्रस्ट दबो आमर वार फाइटिंग कैपेसिटी रे राफाल भलिया गोटे मिलिटेट इज एक्चुअली एस ट्रू सेन्स ऑफ द टर्म एटा होची मॉडर्न फाइटर बैटल हार्डेंड परफॉर्मेंस देची एवं आम सिचुएशन टाकु सुहोची आम कंट्री इज अ वेरी आमर जो सिक्योरिटी सिनेरियो आमर मिलिट्री एक्विजिशन पार्ट ऑफ द रीजन व्हाई इट गेट्स डिलेड इज आम तीनटा टेस्ट करू गोटे हाई अल्टीच्यूड टेस्ट हुए यू हाव टू फाइट सम कन्फ्लिक्ट इन हिमालय कंडीशन्स हुए रन एंड वेस्टर्न बॉर्डर्स प्लेन्स तीन टा जो टेस्टिंग करा जाए जो टेस्टिंग एंड इवैल्यूएशन
ତିନିଟା କଲା ପରେ ଯେଉଁ ପ୍ରଡ଼କ୍ଟଟା ସିଲେକ୍ଟ ହେଉଛି ସେଇଟା ଗୋଟେ ଓଭିଅସ୍ଲି ଆଖି ବୁଝିକି କହିବ ଯେ ଏଇଟା ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଏ ୱାର୍ଲ୍ଡ କ୍ଲାସ୍ ପ୍ରଡ଼କ୍ଟ। ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ ସାର୍ ଆପଣଙ୍କର ଭାଲ୍ୟୁଏବୁଲ୍ ଟାଇମ୍ ଦେବା ପାଇଁ। ଆମ ସହିତ ଥିଲେ ଦେବ ମହାନ୍ତି ସାର୍, ଯିଏକି ଅନେକ ଦିନ ଧରି ଡିଫେନ୍ସ କ୍ଷେତ୍ରରେ ରିସର୍ଚ୍ଚ କରୁଥା ସେ ସେୟାର କଲେ। ପ୍ରଥମ କଥା ହେଉଛି ରାଫେଲ ଯେଉଁ ଆସିବ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବେ ଏଥିରେ କୌଣସି ଡାଉଟ୍ ନାହିଁ ଯେ ଭାରତର ସାମରିକ ଶକ୍ତି ବୃଦ୍ଧି ହେବ। ଦ୍ୱିତୀୟ କଥା ମଧ୍ୟ ସେ ସେୟାର କଲେ, ଯେଉଁ ଚାଇନାକୁ ନେଇକି ଯେଉଁ ଟେନସନ୍ ଜାରି ରହିଛି, ଅନେକ ଗୁଡ଼ିଏ ଷ୍ଟେପ୍ ନିଆଯାଇଛି ତାର ବର୍ତ୍ତମାନ ତା ଉପରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ସମସ୍ତଙ୍କ ନଜର ରହିଛି, ଯେହେତୁ ବର୍ତ୍ତମାନ 60-70 ଆପ୍ ବ୍ୟାନ୍ ହେଲାଣି ବା ଯେଉଁ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ବ୍ୟାନ୍ ହୋଇଛି, ତେଣୁ ୟା ଉପରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆତ୍ମନିର୍ଭରଶୀଳ ଯେଉଁ ନାରା ଦେଇଛି କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର, ଏଥିରେ ଆମର ୟଙ୍ଗଷ୍ଟାର କେତେ ସମୟୋପଯୋଗୀ ଭିତରେ ଅନେକ ଗୁଡ଼ିଏ ଷ୍ଟେପ୍ ନେଉଛନ୍ତି, ତେଣୁ ଅନେକ ଗୁଡ଼ିଏ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ କଥା ଆମକୁ ସେୟାର କଲେ। ତେବେ ରାଫେଲ ଯେହେତୁ ଆସିଛି, ଆଗାମୀ ଦିନରେ ଭାରତର ସାମରିକ ଶକ୍ତି ନେଇକି ଆଉ କ'ଣ ଷ୍ଟ୍ରାଟେଜି ରହୁଛି, ଭାରତର କେତେ ସାମରିକ ଶକ୍ତି ବୃଦ୍ଧି ହେଉଛି, ବର୍ତ୍ତମାନ ତା ଉପରେ ସାରା ଭାରତର ନଜର ରହିଛି। ନୂଆଦିଲ୍ଲୀ କ୍ୟାମେରା ପର୍ସନ ଅର୍ଗସ୍ ଟେଡ।